इन दिस कंपनी सुखनागर एंटरप्राइजेस प्राइवेट लिमिटेड एज एन अकाउंट्स मैनेजर। ये बेसिकली JKTDC ने टेंडर आउट करा था टू इम्पोर्ट दिस बस बोट विद सर्टन स्पेसिफिकेशंस। तो ये टेंडर हमने प्रोक्योर करा था। तो आफ्टर द स्पेसिफिकेशंस वी हैव इम्पोर्टेड दिस बोट फ्रॉम न्यूजीलैंड एंड दिस इज़ द फर्स्ट बस बोट ऑफ दिस टाइप जो कश्मीर में अप्लाई करेगा। एंड फिलहाल के लिए हम इसको ट्रायल रन कर रहे हैं। आफ्टर फ्यू डेज वी विल हैंड इट ओवर टू JKTDC। तो फिर वो देखते हैं वो कैसे चलाएंगे इसको। फैसिलिटीज़ क्या क्या है इसमें सर जो है इसमें 35 सीट्स की कैपेसिटी है इंक्लूडिंग 5 क्रू मेंबर्स। प्लस इसमें जो है आपका हॉट एंड कोल्ड AC है इसमें, प्लस LCD है, नेविगेशन है, गूगल नेविगेशन वगैरह है इसमें। और बाकी जो लग्जरी बोट में जो चीज़ें होनी चाहिए वो है इसमें। आप देख सकते हैं अंदर, आप एक शॉट ले सकते हैं। देखिए बेसिकली इसका जो रूट रहेगा ना वो रहेगा फ्रॉम अथवाजन बटवारा या लसजन से लेकर वीर छतरबाल तक ऑन 6 डिफरेंट लोकेशंस। 6 स्पॉट्स पे हमने ये जेटीज़ भी इंस्टॉल करी है। हर कंपनी हैज़ इंस्टॉल दीज जेटीज़ 6 लोकेशंस पे इंक्लूडिंग लसजन बाईपास बटवारा, यहाँ पे वीर छतरबाल, लाल चौक और भी खानका मोहल्ला में। हमने ये रेट क्या रहेगी कस्टमर? देखिए दैट इज़ टू बी डिसाइडेड बाय गवर्नमेंट। वो गवर्नमेंट जब हम हैंड ओवर करेंगे वो यूजुअली देखेंगे इसमें क्या रेट्स रख सकते हैं। अभी वो गवर्नमेंट डिसाइड करेगा। दैट इज गवर्नमेंट पॉलिसी, दैट गवर्नमेंट विल डिसाइड। हमारा काम तो प्रोक्योर करना, हमने प्रोक्योर करके गवर्नमेंट को देना है। अभी गुप्ता है, मैं मुंबई से हूँ। इस बोट के इंजीनियर हूँ मैं। तो सर बोट में 35